अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सबके? बहुत ज़्यादा शुक्रिया आप सबकी दुआ का। और माशाल्लाह सूरत फ़ातिहा का बताया और दूध जलेबी का बताया, जो कि बचपन में भी खाते थे और बच्चों को अब भी दिया जाता है। और वैसे भी सर में कमज़ोरी हो, दिमाग की कमज़ोरी के लिए ये बहुत ही अच्छा है। तो थैंक यू सो मच जिन्होंने मुझे रिमाइंड करवाया। होम व्लॉग्स की वीडियो आपने देखी होंगी, काम काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं तो पेन रहता है ऑन ऑफ, लेकिन ये है कि कभी तो सोकर उठूँ बिल्कुल भी फ्रेश फ़ील नहीं करती और कभी बहुत ज़्यादा ऐसे प्रेशर फ़ील हो रहा होता है। तो मेरे हस्बैंड मुझे यही कह रहे थे कि तुम सिटी जाओ, कुछ ऐसे शॉपिंग करो, थोड़ा सा फ्रेश फ़ील करो, या फिर ये है कि थोड़े से काम जो हैं ख़त्म करके तुम कहीं जाओ, थोड़ा सा फ्रेश हो जाओगी। ऐसे बच्चों के साथ आप एक ही रूटीन में रह रहे होते हैं, एक ही सारी चीज़ें होती हैं। अब तो चले एक घर की बात है, लेकिन ये है कि स्टडी यहाँ की है, जॉब्स की हैं, तो उसके बाद अपने कंट्री में जाकर जो आपको सुकून और खुशी महसूस होती है वो एक अलहदा ही है। जैसे कि मेरे हस्बैंड गए, मैंने इनको माशाल्लाह बहुत ज़्यादा रिलैक्स देखा, बहुत फ़ील किया कि वाक़ई इंसान को बहुत ज़्यादा नीड है जैसे कि रिफ़्रेश की। ट्रेन के लिए किस-किस को ऐसे सफ़र बहुत ज़्यादा पसंद है। जो इस कंट्री में रह रहा हो उनको तो ऐसे नॉर्मल ही लगता है, क्योंकि वो यहाँ रह रहे होते हैं। और सिटी में अगर कार में आया जाए तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, उसकी पार्किंग भी। और फिर ये है कि ट्रैफ़िक कितनी होती है। और दूसरी इस तरह ट्रेन से आना वो ऐसे सबको ही बहुत ज़्यादा आसान लगता है और काम भी बहुत ज़्यादा आप स्ट्रेस फ्री होकर कर लेते हैं कि आपको कार की इतनी ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होती। तो मैं ये ओपल कार्ड, इसमें थे पैसे $8, लेकिन फिर भी मैंने इसको 10 पे और करवा लिया, क्योंकि मैं एक दो और जगह पे जाऊंगी। सन जेम्स स्टेशन, वहाँ पे वेस्टफील्ड प्लाज़ा है बहुत बड़ा, और सफ़ोरा भी वहीं पर है, और बाकी भी जो सारी जो शॉप्स हैं वो वहीं पर हैं। हॉलीडेज़ जब होती हैं तो फिर ही देखा जाता है कि कहाँ पर जाया जाए। यहीं से अगर हमने ज़ू पे भी जाना हो, मतलब कि ऐसे सर्कुलर के स्टेशन से आगे फिर फेरी, तो काफ़ी वॉक है वहाँ पर। पाकिस्तान के ज़ू में जो है लाहौर में, वहाँ पर गए हुए तो काफ़ी ज़्यादा साल हो गए हैं। विंटर और समर का जो टाइम है, मुझे अभी जैसे उन्होंने बताया किसी ने कि उन्हें 4 माह हो गए हैं पाकिस्तान से आए हुए, लेकिन एक दिन भी उनका दिल नहीं लगा यहाँ पे। बस ये है कि रूटीन ऐसे ही है, मतलब कि कुछ लोगों को तो बहुत ज़्यादा पसंद होता है, वो तो बिल्कुल भी ऐसे मिस नहीं करते, बस ठीक है जब चले गए ठीक है। अल्लाह का शुक्र है आपका घर है, आप कहीं भी रहते हैं। पाकिस्तान में भी कौन सा आप डेली किसी से मिल सकते हैं, मतलब कि रिलेटिव या फैमिलीज़ हैं वो भी अपने काम में, अपनी रूटीन में। और महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है कि सब इतने ज़्यादा, मतलब कि वो पहले वाली बात ही नहीं रही है। तो शुक्र है अल्लाह का आप कहीं भी रहते हैं, लेकिन ये है कि हर कोई जो है अपने कंट्री में जाकर ज़्यादा रिलैक्स फ़ील करता है। मुझे बड़ा अच्छा लगा अपने हस्बैंड को देखकर, ऐसे पाकिस्तान वो गए और माशाल्लाह बड़ा अच्छा स्ट्रेस फ्री रिलैक्स उन्होंने ऐसे फ़ील किया। मतलब कि यहाँ पर तो सिर्फ मेहनत और मेहनत ही है। अगर जो भी यहाँ से बाहर आके मतलब कि यहाँ पे काम करते हैं, और वो सब सही कहते हैं कि जो बात हमारे कंट्री में जाकर हमको ऐसे खुशी मिलती है वो कहीं भी नहीं मिलती। ये है सन जेम्स से थोड़ा सा ही आप वॉक करके आएँ तो ये है वेस्टफील्ड प्लाज़ा, और यहीं पर ही है ये टावर, सिडनी का जो टावर है वो। और ये इसमें है सब शॉप, ये इसमें फेस क्लिनज़र और फेस वॉश, स्क्रब, हैंड क्रीम, ये सब बहुत अच्छी हैं। ये मैंने पहले भी ट्राई किया था, नेम इनके बड़े अच्छे हैं। जैसे कि अगर आप फेस मास्क भी देखें तो ऐसे पार्सले के नेम से है, तो ये है स्क्रब, फेस स्क्रब है। आपको थोड़ा सा डिफरेंस फ़ील होता है जब आप अपने इसको फेस पे ऐसे लगाते हैं, और बड़ी अच्छी सी इसकी एक फ्रेगरेंस है, तो पता लगता है कि हाँ हम कोई चीज़ यूज़ कर रहे हैं। ये अब मैंने अप्लाई किया है फेस वॉश, तो ये मैंने हैंड पे इसको अप्लाई करके देख रही हूँ। इन्होंने जो पहली अपनी शॉप बनाई थी काफ़ी ईयर पहले, वो मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में ही बनाई थी। ये ऑस्ट्रेलियन ब्रांड है, लेकिन ये लंदन में भी है, हांगकांग में भी है, टोक्यो में भी सेल हो रही हैं।
और बॉटल्स इसकी मैं देख रही थी सारी ऐसे लगता है जैसे बहुत ओल्ड टाइम पहले कोई ऐसे मेडिसिन्स की बॉटल होती थी, शायद किसी को याद हो। ये है हैंड क्रीम और बहुत ही ये कम लगती है, तो इसमें आप ये सबसे बड़ा साइज़ था इनका जो टेस्टर इन्होंने रखे हुए हैं। मुझे तो इनकी चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद आई हैं और काफ़ी जो हैं लोग ऑस्ट्रेलियन ब्रांड को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इवन अगर आप किसी और कंट्री में देखते हैं जैसे कि दुबई जो शॉपिंग सेंटर था वहाँ पर कुछ मैंने ऑस्ट्रेलिया की चीज़ें देखी तो वो काफ़ी एक्सपेंसिव थी। इसी तरह ही अगर ये लंदन में होंगी तो इनकी जो प्राइस है वो थोड़ी डिफरेंट होगी और इनकी जो पैकिंग है बहुत अच्छी है। जैसे कि ये पार्सले सीड ये मास्क है, फेस मास्क। ये वेस्टफील्ड प्लाज़ा से ही यहाँ पे हलाल शॉप है लेबनीज़ की, तो जहाँ पर ये हैं डोनर कबाब वगैरह, तो मैंने इनसे लिया है ये स्नैक पैक चिकन और चिप्स का। तो आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया वीडियो देखने का। कनेक्टेड रहें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना है ज़रूर, और लाइक से मुझे पता लगता है सबके कमेंट्स का भी। बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।